भोजपुरी फिल्मों से जुड़ी चटपटी और मसालेदार खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल भोजपुरी फिल्मी तड़का को अभी सब्सक्राइब करें और चैनल से जुड़ी किसी भी वीडियोस को मिस ना करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। रजनीकांत के साथ बेमिसाल खिलाड़ी में भोजपुरी एक्ट्रेस रानी चटर्जी का दिखा धमाल। भोजपुरी सिनेमा की पॉपुलर एक्ट्रेस रानी चटर्जी और रजनीकांत शुक्ला स्टारर भोजपुरी फिल्म बेमिसाल खिलाड़ी का ट्रेलर रिलीज के साथ ही वायरल होने लगा है। इस फिल्म का ट्रेलर शनिवार को मुंबई में शेमारू म्यूजिक कंपनी ने लॉन्च किया, जिसमे भोजपुरी में सिनेमा के डेब्यू रजनीकांत और रानी चटर्जी का जलवा खूब देखने को मिल रहा है। वहीं ट्रेलर लॉन्च के मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में भारतीय जनता पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट मिथिलेश तिवारी के साथ कई जानी मानी हस्तियां मौजूद रहीं, जिन्होंने फिल्म की सफलता के लिए कामना की। इस फिल्म के ट्रेलर के साथ ही एसएस मीडिया और एंटरटेनमेंट द्वारा आयोजित इस इवेंट में भोजपुरी फिल्म हरजिस्तान का मुहूर्त भी किया गया। रानी चटर्जी ने इस फिल्म के ट्रेलर से धूम मचा दी है। रानी चटर्जी वैसे भी अपनी फिल्मों से धमाल मचाने के लिए जानी जाती हैं। इस मौके पर अभिनेता रजनीकांत शुक्ला ने कहा कि मुझे फिल्म से काफी उम्मीदें हैं। यह फिल्म मेरे लिए कई मायनों में खास रही, क्योंकि यहां मुझे इंडस्ट्री के मंझे हुए कलाकारों के साथ काम करने का मौका मिला। उन्होंने सेट की बात करते हुए बताया कि शूटिंग के बाद हम सेट पर अपने को स्टार के साथ दिन भर के काम पर बातचीत करते थे। उन्होंने कहा कि फिल्म में रानी चटर्जी के साथ काम करने का अनुभव यादगार रहा है। वे बहुत सपोर्टिव हैं। फिल्म में 9 गाने हैं और सभी बार बार देखे और सुनने वाले हैं। रानी चटर्जी की फिल्म में 2 आइटम नंबर के जरिए ग्लोरी मोहंता की मौजूदगी भी लाजवाब होने वाली है। आपको बता दें कि फिल्म बेमिसाल खिलाड़ी के निर्माता सत्येंद्र शुक्ला ने बताया कि फिल्म को सेंसर बोर्ड ने UA सर्टिफिकेट दिया है। फिल्म पूरी तरह से पारिवारिक और सामाजिक आयामों को जोड़कर बनाई गई है, जो बनकर तैयार है। बेमिसाल खिलाड़ी फिल्म पूरी तरह साफ सुथरी पारिवारिक फिल्म है और अश्लीलता से कोसों दूर है। अश्लीलता के खिलाफ एक नया शुरुआत है। फिल्म को जून में रिलीज किया जाएगा। भोजपुरी फिल्मों के हर एक अपडेट्स जानने के लिए स्टे कनेक्टेड विद भोजपुरी फिल्मी तड़का।